अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू लाइवली कुकिंग। आज हम बनाएंगे चिकन चीज़ पराठा। बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है जिसे आप बनाकर बच्चों को लंच बॉक्स में दे सकती हैं और इसके अलावा आप इसे टी टाइम में बनाकर सर्व कर सकती हैं या फिर नाश्ते में बनाकर सर्व कर सकती हैं। इसके लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत होगी, सबसे पहले हम डो बनाएंगे। इसके लिए 4 कप ऑल पर्पस फ्लावर यानी कि मैदा चाहिए, नमक हस्बे जायका या फिर 1 टीस्पून भर के, ऑयल हमें चाहिए 1 टेबलस्पून भर के, और इसके अलावा पानी हमें चाहिए रूम टेम्परेचर पर रखा हुआ पानी हस्बे ज़रूरत गूंदने के लिए। सबसे पहले हम मैदे में नमक मिलाएंगे, इसके बाद हम इसमें ऑयल मिलाएंगे और ऑयल मिला लेने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स कर लेने के बाद हम इसे गूंदना शुरू करेंगे। थोड़ा थोड़ा करके पानी शामिल करते हुए हमने इसे अच्छे से गूंद लेना है। तकरीबन 6 से 7 मिनट तक इसे मुसलसल गूंदते जाना है और थोड़ा थोड़ा पानी साथ में शामिल करते जाना है। अच्छी तरह से नरम सा डो हमारा बनके तैयार होना चाहिए। ये आप देख सकती हैं कि हमारा डो अब रेडी है। अच्छी तरह से मैंने इसे गूंद लिया है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और इसे ढककर तकरीबन 30 से 40 मिनट के लिए छोड़ देंगे रेस्ट देने के लिए। स्टफिंग के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत होगी उसमें चिकन का कीमा हमें चाहिए 1 पाव। इसके अलावा मोज़रेला चीज़ मैं यहाँ पे ले रही हूँ हस्बे ज़रूरत। अगर आप चाहें तो आप चेडर और मोज़रेला दोनों मिलाकर भी ले सकती हैं। इसके अलावा प्याज हमें चाहिए 1 अदद, ग्रीन चिली यानी कि सब्ज़ मिर्चें 2 अदद, हरा धनिया 2 टेबलस्पून, लहसुन 2 जवे, अदरक 1 इंच का टुकड़ा, कुटी हुई लाल मिर्च 1 टीस्पून, काली मिर्च का पाउडर 1 टीस्पून, हल्दी पाउडर 1/4 टीस्पून, गरम मसाला 1 टीस्पून या फिर हाफ टी स्पून आप ले सकती हैं अगर आपको तेज़ नहीं पसंद। अजवाइन हमें चाहिए हाफ टी स्पून, ज़ीरा सफ़ेद ज़ीरा 1 टीस्पून, कुटा हुआ धनिया 1 टीस्पून, और इसके अलावा जो बहुत ही अहम इंग्रेडिएंट है वो है फ़िश मसाला। किसी भी कंपनी का आप बना हुआ ले सकती हैं 1 टीस्पून। प्याज, हरी मिर्चें और हरा धनिया और इसके अलावा अदरक लहसुन उसको हमने बारीक चॉप कर लेना है, या तो आप चॉपर से इसे चॉप कर लें या फिर आप इसे छुरी की मदद से बारीक करके ऐसे करके चॉप कर लें और इसका सारा पानी निचोड़कर इसे चिकन के कीमे में शामिल करें। साथ ही हम इसमें सारे मसाले ऐड कर देंगे। फ़िश मसाले में अपना नमक होता है, लेकिन अगर आपको ज़्यादा नमक पसंद हो तो आप हस्बे जायका इसमें नमक मज़ीद ऐड कर सकती हैं। अच्छी तरह से हम इसे मिक्स करके छोड़ देंगे। अब हम डो लेंगे जो कि हमने तैयार करके रखा हुआ था। इससे हम पेड़े बना लेंगे, छोटे या बड़े अपनी पसंद के आप बना लें। इस तरह करके हम सारे पेड़े बना लेंगे। प्रेस करके इसे साइड पर रख देंगे। अब हम एक पेड़ा लेंगे और इसे अच्छी तरह से बेल लेंगे। बेलने के दौरान आपने ये ख्याल रखना है कि जो इसके सेंटर वाला हिस्सा है ये थिक रहना चाहिए और जो इसके साइड्स वाला हिस्सा है तो इसको हम पतला बेल लेंगे हाथों से या फिर बेलन की मदद से। आप ऐसे करके साइड वाले जो इसके पोर्शंस हैं इसको हम पतला बेल लेंगे और जो बीच वाला है इसे हम थिक ही रहने देंगे। बाद हम इसके ऊपर चीज़ ऐड करेंगे, कम या ज़्यादा ये भी आपके पसंद पे डिपेंड है। और इसके बाद इस तरह करके हम मिक्सचर लेंगे, हल्का सा प्रेस करेंगे और इस तरह एक पैटी सा बनाकर इसके ऊपर रख देंगे। पहले मैं चौकोर पराठा बनाऊंगी तो इसलिए इसको मैं चौकोर पेड़े की शक्ल दूंगी। इसके ऊपर भी मैंने थोड़ी सी चीज़ ऐड की। अब हम इसे साइडों से ऐसे करके फ़ोल्ड करेंगे, फ़ोल्ड करके दरमियान में लेकर आएंगे, अच्छे से प्रेस करेंगे और इसे साइड पर रख देंगे।
अब हम इसका पराठा बनाएंगे। हाथों पर ऑयल लगाएंगे। याद रखें इस स्टेज पर आपने खुश्क फ्लोर यानी कि खुश्क आटा आपने यूज़ नहीं करना। हाथों पर ऑयल लगाकर और सरफेस पर ऑयल लगाकर ऐसे करके हमने इसे बेल लेना है। तो ये पराठा हमारा तैयार है। अब हम इसे गरम तवे पर डालेंगे। तवा बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। ये मैंने इसके ऊपर डाल लिया है और अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और जब एक साइड इसका पक जाए तो तब हम इसकी साइड टर्न करेंगे। दोनों साइडों से हम इसे अच्छी तरह से मीडियम हीट पर पकाएंगे और लो हीट पर या फिर बहुत ज़्यादा तेज़ हीट पर हमने इसे नहीं पकाना। दोनों साइड से अच्छी तरह से कलर आने तक हम इसे पकाएंगे। बीच बीच में आप ऑयल भी ऐड कर सकती हैं। जितना आपको ऑयल पसंद हो आप उतना ही इसके ऊपर डाल सकती हैं। ऑयल या घी ये भी आपके पसंद पर डिपेंड है। आप घी भी यूज़ कर सकती हैं। इसे अच्छी तरह से प्रेस करते हुए हम पका लेंगे। अब हम गोल पराठा बनाएंगे। आपकी मर्ज़ी है, आप चौकोर बनाना चाहती हैं या फिर गोल। तो इसी तरह हम पेड़ा बेल लेंगे। इसके ऊपर हम चीज़ ऐड करेंगे और चीज़ ऐड कर लेने के बाद हम इसके ऊपर मिक्सचर रखेंगे। मिक्सचर रख लेने के बाद हम इसके ऊपर फिर से चीज़ ऐड करेंगे और अब इसे हम उठा कर ऐसे करके दरमियान में लेकर आएंगे। इसे बंद करेंगे, ट्विस्ट करेंगे और जो इसका एक्सेस होगा वो हम इससे रिमूव कर देंगे। तो ये हमारा पेड़ा तैयार है। अब हम फिर से ऑयल लगाएंगे सरफेस पर और हाथों पर और इसे अच्छी तरह से हाथों की मदद से फैलाकर बड़ा कर लेंगे। गरम तवे पर हम इसे डालेंगे और इसके ऊपर ऑयल डालते हुए हम इसे सेंक लेंगे दोनों तरफ से। दोनों तरफ से अच्छी तरह से हमने इसे गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है मीडियम हीट पर। और इसके बाद हमने इसे डिश आउट कर लेना है और गरम गरम सर्व कर लेना है। ये एक पराठा मैं आपको कट करके दिखाऊंगी। अंदर से आप देख सकती हैं कि कितना चीज़ी है और स्टफ्ड है। तो ये हमारा चिकन चीज़ पराठा तैयार है। उम्मीद है आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और मेरे वीडियोस को थम्स अप देना मत भूलिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।